सो यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो सब? वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ इस कीबोर्ड को, जो कि 3 साल की वारंटी के साथ आता है, वो भी डेल का। सो वारंटी तो हो गई, सर्विस सेंटर बहुत काफ़ी जगहों में होता है, ठीक है। तो ये है KB216 मॉडल नंबर, जो कि मल्टीमीडिया कीबोर्ड है, जिसमें आप वॉल्यूम डाउन अप, देन वॉल्यूम म्यूट, देन प्ले पॉज, नेक्स्ट, सर्च, ये सब तरीके के बहुत सारे और भी फीचर्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर बैक साइड में अगर देखें, बैक प्रोफाइल में, तो यहाँ पर दिख रहा है कि सब कुछ चाइनीज़ में है, जो कि हमको समझ में नहीं आता, इसलिए हम ज़्यादा नहीं देखेंगे। हम फटाफट से इसको खोलना शुरू कर देंगे, और हमारा यही काम है, खोलना और फाड़ना फोड़ना पैकेट को, चीज़ को नहीं, ठीक है। तो पैकेट को फाड़ते हैं, लेकिन इसका सीलिंग बहुत तगड़ा है रे। एक कैंची लाना पड़ेगा रे, कैंची। कैंची अभी पास में नहीं है, अभी कैंची लेकर आता हूँ। हाँ, अभी कैंची लाया, तो इसको काट कट जा यार, कटता ही नहीं है यार। क्या है ये, कटता ही नहीं है। कटा क्या? हाँ, थोड़ा सा वो हो रहा है, वो हाथ से कर लेंगे। ये हो गया फाइनली। और वैसे एक बार एक चीज़ बोलूँ, डेल का अनबॉक्सिंग का मिस पैकेजिंग बहुत स्ट्रांग होता है, ये तो मैं मानता हूँ। डेल का पैकेजिंग बहुत स्ट्रांग होता है। तो ये रहा इसका कीबोर्ड, 600 रुपये का कीबोर्ड में पैकेजिंग बहुत अच्छा किया है डेल ने। तो अभी इसको खोलते हैं फटफट। पीछे से कुछ ऐसा लुक है इसका, इस पैकेज का सेकंड पैकेज में। इसको खोल लेते हैं, ठीक है। मैंने थोड़ा उल्टा खोल रहा हूँ, उल्टा व्यू में खोल रहा हूँ। हाँ, यहाँ पर ये खुल गया, और फाइनली ये रहा हमारा खूबसूरत नाइस कीबोर्ड। तो मेन फोकस में फोकस करते हैं। तो यूज़र मैनुअल आप चाहे तो पॉज करके पढ़ सकते हैं, या फिर आप नहीं भी पढ़ेंगे ना तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। कीबोर्ड तो कीबोर्ड ही होता है, इसमें और क्या फंक्शन होता है, प्लग एंड प्ले बस। और क्या है इसको, अब मैं इसको यहाँ पर सामने ला के थोड़ा सा बाकी पैकेज को भी खोल लेता हूँ। ये रहा, और ये बहुत ही स्लीपर ही हो रहा है मेरे से, मेरे हाथ से बहुत स्लिप हो जा रहा है ये। तो यहाँ पर ये रहा कीबोर्ड, और यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। और ये रहा, मैं टाइपिंग कर रहा हूँ बहुत तेज़ी, लेकिन कनेक्ट ही नहीं किया। तो आप इसको, मैंने मोबाइल से भी कनेक्ट किया। मोबाइल से कैसे कनेक्ट करते हैं, इसके लिए मैं दूसरा किसी वीडियो बनाऊंगा, ऐसा वीडियो बनाऊंगा, और कैसे कनेक्ट करते हैं पूरा डिटेली A to Z समझाऊंगा। इसमें आप पेन ड्राइव भी कनेक्ट कर सकते हैं, सब कुछ कनेक्ट कर सकते हैं, कुछ भी, माउस कीबोर्ड सब कुछ। और यहाँ पर ये बैक बैक में रबर्स था, ठीक है। रबर की वजह से यहाँ पर देख सकते हैं कि ग्रिपिंग बहुत अच्छा है, ठीक है। और बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा लगा मुझे, कि इसकी सॉफ्टनेस बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर तार भी बहुत लंबा है, ठीक है। मेरे हिसाब से 1.7 मीटर्स का होगा, ऐसा होगा। 2 मीटर ही पकड़ लेते हैं, 2 मीटर तक तो लॉन्ग है, ये मुझे यहाँ से देख के समझ में आ रहा है, ठीक है। जब मैंने इसको यहाँ पर खोलने की कोशिश कर रहा था, या फिर कर रहा हूँ बोल सकते हैं, ये खुलता नहीं है। मीन्स डेल का पैकेजिंग इतना अच्छा है, मुझे अच्छा लगा स्पेशली, ठीक है। अब आप लोग कहोगे कि ये कुछ ज़्यादा ही बोल रहा है, बकवास कर रहा है, कि बाकी की कंपनीज तो कर ऐसे ही पैकेज देते हैं। मैं बाकी कंपनीज भी खोलता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। मुझे डेल का थोड़ा सा अच्छा लगता है। मैंने डेल का स्पीकर भी, सॉरी स्पीकर नहीं, डेल का मैंने मॉनिटर भी लिया हुआ है, जो कि डेल का है, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका तार जो है, मैं इसको फैलाने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि मैं इसका लेंथ जो है, मैं थोड़ा सा आइडिया दे पाऊँ आपको, आप लोगों को। ये रहा इसका तार, ठीक है। तो ये मैं आइडिया नहीं दे पा रहा, लेकिन बहुत कोशिश कर रहा हूँ। तो ये रहा इसका डेल, और मल्टीमीडिया के साथ आता है, जो कि 600 रुपये में बहुत ही अच्छा प्राइस ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैंने अपने डेस्कटॉप पीसी में लगा दिया है, तो देख सकते हैं डेस्कटॉप पीसी में ये कैसा वर्किंग कर रहा है। यहाँ पर ये कीबोर्ड और ये सब कुछ हम लोग कर सकते हैं। सो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और ऐसी मज़ेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो ब्रो। आई एम हियर टू गिव द एंटरटेनमेंट। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।